व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम, साजिदा मुजीब का सलाम। आज आपके साथ जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो है कसूरी मेथी पुलाव। के लिए जो मुझे चीज़ें चाहिए वो ये हैं। व्यूअर्स सबसे पहले मुझे जो चीज़ें चाहिए वो है प्याज। ये 4 प्याज मैं यहाँ पे ब्राउन कर रही हूँ पहले से ही। यहाँ पे चावल लिए हैं मैंने तकरीबन 2.5 प्याली। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे ले रही हूँ दाल चना तकरीबन 6 टेबल स्पून या हाफ प्याली। 6 अदद मैंने यहाँ पे ली हुई हैं हरी मिर्चें, 4 टमाटर, अदरक लहसुन 2 टेबल स्पून, 2 आलू इनके छोटे टुकड़े कर लिए, कसूरी मेथी क्योंकि ये कसूरी मेथी का हम लोग मेथी पुलाव बना रहे हैं उसके लिए कसूरी मेथी 4 टेबल स्पून। ये है लाल मिर्च पाउडर 1 टेबल स्पून, गरम मसाला मिक्स 1 टेबल स्पून, हल्दी 1/4 टेबल स्पून, नमक हस्बे ज़रूरत, धनिया पाउडर 1 टेबल स्पून। व्यूअर्स ये देखिए मैं प्याज को पहले से ही मैं ब्राउन कर रही हूँ, थोड़ा डार्क किया है। अदरक लहसुन डालूंगी, इसको भून लेंगे। अदरक लहसुन डाल दिया। अब इसके अंदर डाल दूंगी आलू, इसके अंदर डाल दूंगी ये दाल चना डाल दिया, टमाटर और हरी मिर्चें। टमाटर थोड़े यहाँ पे ज़्यादा जाएंगे और इसके साथ ही मैं डाल दूंगी यहाँ पे ये पूरे मसाले ये डाल दूंगी और ये थोड़ी सी सूखी हुई कसूरी मेथी, इसको मैं यहाँ पे थोड़े से पीसेस करके तोड़ के ये थोड़ी सी ये डाल देंगे, थोड़ी सी आखिर में दम पे डालेंगे। व्यूअर्स इसको मैं 30 मिनट्स के लिए यहाँ पे पकाने के लिए रखूँगी। व्यूअर्स अभी ये देखिए ये इसका सालन जो मैंने बना रही हूँ ये बन चुका है, टमाटर इसके गल चुके हैं। अब इसके अंदर 2.5 प्याली मैंने चावल लिए हैं तो 5 प्याली मैं इसमें डाल दूंगी पानी। अब ये थोड़ा सा पानी डाल के अब इसको मैं एक उबाल आ जाए फिर इसमें चावल डालेंगे। व्यूअर्स इसको उबाल आ रहा है, अभी इसको 15 मिनट के लिए यहाँ पे भी मैं पकाने के लिए रखूँगी। व्यूअर्स ये देखिए इसको मैंने 15 मिनट के लिए पकाया क्योंकि इसकी दाल गल जाए और आलू। इसके साथ ही मैं इसमें डाल दूंगी ये पूरे चावल। अब इसको ढक्कन देके थोड़ी देर के लिए पकाने रखेंगे। व्यूअर्स इसको थोड़ा सा चेक करते हैं, अभी इसका पानी थोड़ा सा है मगर बीच में इसको थोड़ा सा हम आहिस्ता हल्के हाथ से थोड़ा सा चलाएंगे। अब इसका पानी ख़त्म हो जाए फिर इसको दम करेंगे। ये देखिए इसका पानी जो है अब वो पूरा ख़त्म हो चुका है और इसके अंदर दम पे भी ये मेथी डाल देंगे, ये कसूरी मेथी डाल के अब इसको मैं 20 मिनट के लिए चावलों को दम करूँगी। व्यूअर्स ये देखिए चावलों को दम आ चुका है, डिश आउट करते हैं। व्यूअर्स ये मेथी पुलाव तैयार है। अगर आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें। साजिदा मुजीब को इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।